welcome back to my channel Knowledge at your doorstep. Today I am going to explain a poem which is for class 3 and I am going to explain it in Hindi. Name of the poem is Trains and it is taken from Unit 6. So let's begin with the poem Trains. तो ट्रेन्स का मतलब तो आप सबको पता ही होगा, रेल, और आप लोगों ने इसकी राइड को कभी ना कभी ज़रूर इन्जॉय भी किया होगा। तो उसी के ऊपर ये हमारी आज की पोएम है ट्रेन्स। तो चलिए पढ़ते हैं पोएम ट्रेन्स। ट्रेन्स का मतलब होता है रेल। तो पोएट यहाँ कहते हैं ओवर द माउंटेन्स, यानी कि माउंटेन के ऊपर। माउंटेन्स मतलब होता है पहाड़, उसके ऊपर। तो माउंटेन्स के ऊपर ट्रेन आपने कहाँ कहाँ देखी है? तो माउंटेन्स के ऊपर ट्रेन चलती है जैसे कि शिमला है, दार्जिलिंग है, यहाँ पर चलती हैं ट्रेन्स, टॉय ट्रेन्स जिनको हम बोलते हैं। तो वहाँ पर ट्रेन का बताया है पोएट ने कि वहाँ ट्रेन चलती है, उन माउंटेन्स के ऊपर चलती है, यानी कि पहाड़ों के ऊपर चलती है। फिर कहते हैं ओवर द प्लेन्स, यानी कि प्लेन के ऊपर चलती है। मैदानी प्लेन्स का मतलब होता है मैदानी क्षेत्र, यानी मैदानी एरिया में चलती है। मैदानी क्षेत्र के तो एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। मैदानों में तो हर जगह ट्रेन चलती है, दिल्ली हो, मुंबई हो, लखनऊ हो, और ऐसी बहुत सारी जगहें हैं। ओवर द रिवर्स, अब रिवर्स के ऊपर भी ट्रेन चलती है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल है रामेश्वरम में। रामेश्वरम में एक पैम्बैन ब्रिज है जिसके ऊपर, जो सी के ऊपर बना हुआ है, जो समुद्र के ऊपर बना हुआ है, उसके ऊपर से होकर ट्रेन गुजरती है। तो ये होता, इसका ये एग्जांपल है ओवर द रिवर्स या सी। हियर कम्स दिस ट्रेन, देखो ये ट्रेन आई। ऐसा यहाँ पर पोएट बताते हैं कि जो ट्रेन है पहाड़ों के ऊपर से, प्लेन के ऊपर से, रिवर्स नदियों के ऊपर से देखो ट्रेन आई। कैरिंग पैसेंजर्स, कैरिंग मेल्स, ब्रिंगिंग their precious loads in without fail। कैरिंग पैसेंजर्स, यानी कि पैसेंजर्स को कैरी करके लाई, यानी कि लेके आई अपने साथ। पैसेंजर्स का मतलब होता है यात्री, जो ट्रैवल करते हैं ट्रेन में। तो उसको क्या कहते हैं? हम पैसेंजर्स कहते हैं, जो यात्री कहते हैं उन्हें। तो जो ट्रेन आती है वो किसको अपने साथ कैरी करके लाती है, किसको अपने साथ लेके आती है? यात्री को लेके आती है। मेल मतलब होता है आपकी चिट्ठी और पार्सल्स, उनको लेके आती है। ब्रिंगिंग देयर प्रीशियस लोड्स, और उनके प्रीशियस लोड्स, उनके जो कीमती सामान होते हैं उनको लेके आती है। इन विदाउट फेल, और ये सब काम ट्रेन कैसे करती है? बिना फेल हुए। मतलब सुबह से शाम तक ट्रेन चलती है, सुबह से रात तक चलती है, और सही टाइम पे विदाउट किसी फेल के वो सब लोगों को, पैसेंजर्स को, मेल को, प्रीशियस लोड्स को, सबको बिना किसी फेल के, बिना किसी असफलता के, फेल मतलब असफलता के, सही टाइम पे सब सही जगह पहुंचाती है। Thousands of freight cars all rushing on through day and darkness, through dusk and dawn। और थाउजेंड ऑफ फ्रेट कार्स, अब यहाँ फ्रेट कार का मतलब होता है जैसे कि जो गुड्स ट्रेन होती हैं। कार्स मतलब कंपार्टमेंट हो गया ट्रेन का। फ्रेट कार्स मतलब जो सामान लेके आती हैं, जो मालवाहक ट्रेन्स रहती हैं, गुड्स लेके आती हैं, तो उसको हम कहते हैं फ्रेट कार्स। तो हज़ारों की मात्रा में जो फ्रेट कार्स हैं वो ऑल रशिंग ऑन, मतलब वो सब की सब रश करती रहती हैं, यहाँ से वहाँ दौड़ लगाती रहती हैं। ट्रेन्स मतलब सुबह से शाम तक ट्रेन, ये जो गुड्स ट्रेन है वो दौड़ लगाती रहती हैं। थ्रू डे एंड डार्कनेस, कब से? सुबह से लेकर अंधेरा होने तक। थ्रू डस्क एंड डॉन, और वो कब कब कर चलती है? शाम से लेकर सुबह तक। डस्क का मतलब होता है शाम और डॉन का मतलब होता है सवेरा। तो यानी जो थाउजेंड ऑफ जो फ्रेट कार्स यानी कि गुड्स ट्रेन्स हैं वो इधर से उधर दौड़ लगाती रहती हैं। कब से कब तक? सुबह से लेकर अंधेरा होने तक, और फिर शाम से लेकर सुबह तक। मतलब वो 24 आवर्स ये काम करती रहती हैं। ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हियर कम द ट्रेन्स। तो फिर पोएट कहते हैं, वही कहते हैं कि देखो ट्रेन आई, कहाँ से आई? माउंटेन्स के ऊपर से, यानी कि पहाड़ों के ऊपर से, प्लेन्स के ऊपर से, यानी कि मैदानी एरिया के ऊपर से, एंड ओवर द रिवर्स, यानी कि नदियों के ऊपर से देखो ट्रेन आई। अब इसके हम इंपॉर्टेंट वर्ड्स या न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। माउंटेन्स मतलब होता है पहाड़। पैसेंजर्स मतलब होता है यात्री जो ट्रैवल करते हैं, पैसेंजर्स उनको यात्री। रिवर्स मतलब होता है नदियाँ। प्रीशियस मतलब होता है आपका कीमती सामान, कीमती। मेल मतलब होता है लेटर। प्लेन्स मतलब होता है मैदान। डस्क मतलब होता है शाम, और डॉन मतलब होता है सवेरा। तो ये था इस पोएम का एक्सप्लेनेशन। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को नोटिफिकेशन के लिए प्रेस करें, और इसको शेयर करें। थैंक यू।